नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो फेंसिडिल डीएक्स सिरप का रिव्यू। फेंसिडिल डीएक्स सिरप बहुत पॉपुलर है। आपने इसे इस्तेमाल भी किया होगा। ये बहुत पॉपुलर कफ सिरप है। ये अबाउट हेल्थ केयर का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये फेंसिडिल डीएक्स कफ सिरप सूखी खांसी, एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि रेनिटाइटिस, अर्टिकेरिया, नाक से पानी आना, आंखों से पानी आना, गले में खराश आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। यह एलर्जिक कफ का सही इलाज करता है। कफ सप्रेसेंट है, एंटी एलर्जिक है, इसे डॉक्टर की सलाह से लें। फेंसिडिल डीएक्स 60 ml की बोतल में आता है। आकर्षक ब्लू कलर की लेबलिंग है। बोतल फूटने की रिस्क नहीं है। इजी टू यूज और इजी टू ट्रैवल है। ये डिलीशियस फ्लेवर में आता है। इसी वजह से पेशेंट इसी सिरप की डिमांड करते हैं और लेना भी पसंद करते हैं। ये बहुत टेस्टी सिरप है। दोस्तों, ये लोगों को देखिए यहाँ पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल फेंसिडिल डीएक्स सिरप खरीदा है। ये बहुत सस्ता है। इसकी कीमत है सिर्फ 48 रुपीज। इसे डॉक्टर की सलाह से ले। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। देखते हैं इसका कंपोजिशन। इसमें है डेक्स्ट्रोमिथार्फन जो कि कफ सप्रेसेंट है। क्लोरफेनेरामाइन मेलेट जिसे सीपीएम कहते हैं। ये एंटी हिस्टामाइन। तो इसके साइड इफेक्ट भी है जैसे कि स्टमक अपसेट, ड्राउजीनेस। ये ड्राई कफ, गले में खराश से जल्दी राहत देता है। असर लॉन्ग लास्टिंग रहता है। सीपीएम वाटर आइज, रनिंग नोज की अचूक सिरप है। फेंसिडिल डीएक्स सिरप की मात्रा है 10 ml सुबह शाम अडल्ट के लिए। बच्चों में वजन के हिसाब से डॉक्टर मात्रा तय करता है। ये सेफ है, इफेक्टिव है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।